गाइस, आपने देखा होगा कि कुछ लोगों को सोते वक्त खर्राटे आते हैं। उनके खर्राटों से उनके पास सोने वाले व्यक्ति को काफ़ी परेशानी होती है। और आपने क्या कभी सोचा है ऐसा क्यों होता है? अगर नहीं तो आइए जानते हैं ऐसा क्यों। खर्राटे आने का कारण सांस के रास्ते में अवरोध का होना है। जब हमारे शरीर में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है और ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है और हमें सोते समय अधिक ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। इसी ऑक्सीजन की पूर्ति के लिए हम सोते समय अधिक ऑक्सीजन लेने की कोशिश करते हैं, लेकिन रास्ते में अवरोध होने के कारण हमें सांस लेने में परेशानी होती है और हमें खर्राटे आने लगते हैं। इस बीमारी को ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया भी कहा जाता है। यह बीमारी मोटापा होने के कारण या हमारी नाक और मुंह में सूजन होने के कारण होती है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।